مولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. تمام حضرات ذوق اور شوق سے بلند آواز سے پڑھیں السلام والسلام علی بزرگوں بھائیوں دوستوں خطبہ کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ قدر میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اس سورہ قدر کا لفظی ترجمہ شان نزول اور چند تفسیری فوائد اپنے شکستہ الفاظ میں آپ حضرات کے سامنے بیان کروں گا. اللہ تبارک و تعالی مجھے حق بیان کرنے کی اور مجھے اور آپ کو حق سن کر حق قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے انا انزلناه فی لیلۃ القدر, بے شک ہم نے قرآن کریم کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور تم نے کیا جانا کہ لیلۃ القدر کیا ہے, یعنی تم اپنی اٹکل اور پیاس سے نہیں جانتے کہ لیلۃ القدر کیا ہے. آگے اللہ بتاتا ہے کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, لیلۃ القدر ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ, اس رات فرشتے اترتے ہیں, والروح اور جبرائیل امین بھی آتا ہے اس رات میں, من کل امر ہر امر کو لے کر تشریف لاتے ہیں, سلام اور سلامتی ہو, یا حتی مطلع الفجر, فجر کے طلوع ہونے تک ہر طرف خیر ہی خیر اور سلامتی ہے. یہ تھا اس آیہ کریمہ کا لفظی ترجمہ. شان نزول اس آیہ کریمہ اس سورہ قدر کا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے سامنے بنی اسرائیل کے چند عابدوں زاہدوں کا ذکر فرمایا. ان عابدوں زاہدوں میں ایک شمعون نامی عابد بھی تھا کہ جس نے 1000 مہینہ دن کو روزہ رکھ کر جہاد کیا اور رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی. جب صحابہ کرام نے یہ سنا تو ان کو رشک پیدا ہوا کہ 1000 مہینے کے سال بنائے جائیں تو 84 سال اور 4 مہینے بنتے ہیں. تو صحابہ کرام نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری تو عمریں بھی اتنی نہیں ہیں. آپ نے فرمایا کہ میری امت کی عمریں 60 اور 70 کے درمیان ہوگی. تو ظاہر بات ہے کہ جب کل قیامت کے دن اجر اور ثواب ملے گا تو پہلی امتیں ہم سے اجر اور ثواب میں سب تک لے جائیں گے, بھر جائیں گے. جب صحابہ کرام نے یہ عرض کیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اقدس پر ہی رنج و ملال کے آثار نمودار ہوئے. تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورہ قدر نازل فرمائی اور فرمایا کہ حبیب آپ تسلی رکھیں اور اپنے غلاموں کو بھی تسلی دیں, ہم آپ کی امت کو آپ کے طفیل ایک ہی رات ایسی عطا فرما دیتے ہیں کہ اگر آپ کا امتی آپ کا غلام اس ایک رات میں اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کرے گا تو اس کی ایک رات کی عبادت
दूसरी उम्मतों की हराम नहीं होगी, इबादत के बराबर नहीं होगी बल्कि उससे बेहतर होगी। शबे कदर हजार महीनों की इबादत से भी अफजल है, बेहतर है। अब आप अंदाजा करें कि अगर हम अपनी जिंदगी के अंदर 40-50 शब कदरे पाए, हर रात हर साल इन मुबारक रातों को जाग कर अल्लाह की इबादत के अंदर गुजारे तो अल्लाह ताला हमें कितना अजर व सवाब अता फरमाएगा। ये सारा कर्म है हुजूर अलैहिस्सलाम का कि हम उसकी उम्मत ही हैं, वरना हम क्या हैं और हमारी इबादतें क्या हैं। एक मिसाल देता हूँ, देखो कि यहूदियों ने मिसाल के तौर पर एक मिसाल, यहूदियों ने सुबह से लेकर असर तक काम किया, रब ने उनको 50 यूरो दिया मजदूरी की, उन्होंने यहूदियों ने सुबह से लेकर असर तक रब ने उनको 50 यूरो दिए, ईसाइयों ने भी सुबह से लेकर असर तक मजदूरी की, रब ने उनको भी 50 यूरो दिए, और हुजूर की उम्मत सुबह से लेकर जोहर तक काम करती है, रब उनको 100 यूरो देता है। सुभान अल्लाह। तो ये अल्लाह का फजल है, यानी हुजूर के उम्मती वो मजबूर है जो काम करे थोड़ा और उजरत पाए ज्यादा। अगर कोई कहे कि या अल्लाह तूने उन्होंने काम ज्यादा किया उनको मजदूरी कम मिली, अल्लाह फरमाता है यफअलुल्लाहु मा यशा, मैं जो करूँ बेनियाज हूँ, तुम मुझसे नहीं पूछ सकते, मैं तुमसे पूछ सकता हूँ। तो पता चला कि हुजूर के उम्मती वो मजदूर है जो काम करे थोड़ा और उजरत पाए ज्यादा। ये सारा कर्म है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, अब इस आयत करीमा की तशरीह बयान करता हूँ, गौर से समाज फरमाए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है इन्ना अनज़लना, अनज़लना इंज़ार से है, यानी किसी चीज का एकदम उतार देना। और इस आयत में अल्लाह ने फरमाया इन्ना अनज़लनाहु, हमने कुरान करीम को एकदम उतारा। दूसरी आयत में अल्लाह ताला फरमाता है वनज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शै, हमने कुरान को थोड़ा थोड़ा करके उतारा, वो कुरान वो किताब जिसमें हर बात का वादे और रोशन बयान हो रहा है। अब इन दोनों आयतों के अंदर तस्दीक क्या है? तो एक आयत में अल्लाह फरमाता है कि हमने एकदम उतारा, दूसरी आयत में फरमाता है कि हमने थोड़ा थोड़ा। तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इस रात में अल्लाह ताला ने दोहे महफूज से आसमान दुनिया पर सारा कुरान करीम नाज़िल फरमा दिया, वहां से जिब्राइल अमीन थोड़ा थोड़ा करके लाते रहे, यहाँ तक कि कई स्पर्शी अरसे में सारा कुरान दादे बागे मुहम्मद मुस्तफा पर नाज़िल हुआ। और एक और तफसीर भी सूफियाना बयान करते हैं मुफस्सिरीन कि अल्लाह ताला फरमाता है इन्नहु नज़लहु अला कल्बिका, ये हबीब हमने इसको आपके कल्ब पर नाज़िल किया। तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इस रात में अल्लाह ताला ने सारा कुरान हुजूर अलैहिस्सलाम के कल्ब अक्दस पर नाज़िल किया, और जब इस चीज इस आयत को जाहिर करने का मौका आता, इब्राहिम अमी आदि अल्लाह की तरफ से हुक्म लेके या रसूल अल्लाह इस आयत को जाहिर फरमा दी। सुभान अल्लाह। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, कदर वाली रात के अंदर हमने इसको उतारा। लैला रात को अरबी को अरबी में रात को कहते हैं लैल, ये रात जो है ये लैला है, ये हम इसके मजनू हैं, इसके दीवाने हैं, इसके तारिक हैं, इसके शिदाई हैं। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, इस रात को अल्लाह ने छुपा दिया, छुपा क्यों दिया, जाहिर क्यों नहीं कर दिया कि फलानी रात जो है शबे कदर है। अल्लाह ने फरमाया कि 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात, 29वीं रात, रमजान के आखिरी अशरे की सात रातों में इनको ढूंढो, तलाश करो, मजनू बन जाओ, दीवाने बन जाओ, इसको ढूंढो। जो इतिकाफ बैठते हैं उनका मकसद यही होता है कि रमजान के आखिरी अशरे की सात रातों में हम इबादत करके शबे कदर को तलाश करें। तो मेरे बुजुर्गो और दोस्तों, छुपा क्यों किया, अल्लाह ने जाहिर क्यों नहीं किया, इसमें अल्लाह की हिकमतें हैं। देखो, अल्लाह ताला के अस्मा हैं, उन नामों के अंदर एक इस्मे आदम है, अल्लाह ताला ने उस इस्मे आदम को भी छुपा दिया। इसी तरह जुम्मा के दिन बताते हैं कि एक साथ है, एक घड़ी है,
कि जो दुआ देखी जाए अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाता है। कौन सी घड़ी है, कौन सी साथ है, अल्लाह ने उसको भी छुपा दिया। अल्लाह ताला ने अपने वलियों को भी बंदों में छुपा दिया। और अगर अल्लाह बता देता कि मेरा फलाना बंदा वली है तो लोग उसी के पीछे पड़ जाते, लोगों को और लोगों के पीछे लोग ना जाते। अल्लाह ने वलियों को भी छुपा दिया, बता दिया कि मेरे वली हैं, ये उनकी निशानियां हैं, लेकिन ये भी बताए कौन सा वली है, उसकी निशानियां बता दी। तो इसमें हिकमत क्या है, क्या राज है, अल्लाह ने क्यों छुपा दिया? तो बात यह है कि अल्लाह ताला अगर बता देता कि मेरा फलाना नाम इसमें आदम है तो लोग उसी नाम का वजीफा करते, दूसरे नामों को हल्का जानते और उसका वजीफा ना करते। तो अल्लाह ताला का, अल्लाह ताला के सारे नाम ही बड़े हैं, कोई छोटा नहीं है। अगर कोई इख्लास के साथ, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ जिस नाम का भी वजीफा करे अल्लाह ताला उसको इसमें आदम बना दे। तो अल्लाह ताला ने छुपा इसलिए किया ताकि दूसरे नामों को लोग हकीर ना जाने और सबका वजीफा करते रहे। जिसका भी वजीफा इख्लास के साथ करेंगे, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ करेंगे, अल्लाह उसी को इसमें आदम बना देगा। और जुम्मे के दिन कौन सी साथ है, अल्लाह ने उसको भी छुपा दिया। अगर बता देता अल्लाह के फलानी साथ है तो लोग उसी साथ में दुआ करते, बाकी साथों को छोड़ देते। तो अल्लाह ताला ने नहीं बताया कि जुम्मा के दिन सारी साथों में लगे रहे, पता चले कि दीवाने हैं, मजनू हैं, हर वक्त मुझसे मांग रहे हैं। और अल्लाह ताला अगर वलियों को बता देता कि मेरा फलाना बंदा वली है, लोग उसी के पीछे पड़ जाते, दूसरों को उनकी जो है इज्जत तौकीर ना करते। लेकिन अल्लाह ताला ने सबका पर्दा रख लिया और बता दिया कि मेरा अल्लाह का बंदा, अल्लाह का वली वो है, उसकी निशानियां ये हैं और तुम उसकी जो है उसकी इत्तिबा करो, उसकी पैरवी करो। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, किसी तरह अल्लाह ताला ने शबे कदर को छुपा दिया। अगर अल्लाह ताला बता देता कि फलानी रात है तो लोग ने उसी रातों को जागना था। अगर कोई शख्स इख्लास के साथ, मोहब्बत और अकीदत के साथ जिस रात में भी अल्लाह की इबादत करे, अल्लाह उसी को शबे कदर बना दे। एक बुजुर्ग थे, उससे किसी ने पूछा कि हजरत जी शबे कदर की निशानी बताओ। उसने कहा कि हर शब शबे कदर असर अगर कदर में जानी, अगर तू कदर जाने तो तेरे वास्ते हर शब ही शबे कदर है, और अगर तू कदर ना जाने तो तेरे वास्ते शबे कदर भी शबे कदर नहीं है। तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, इस कदर की रात को कदर वाले ही जानते हैं। तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, ये रात, ये लैला है, हम मजनू हैं, याद रखो ये लैला और मजनू वाली बात नहीं, बड़ी मारिफत की बात है। मजनू क्या करता था कि जमीन रेत पर लैला लैला लिख रहा था। किसी ने पूछा कि क्या कर रहा है, उसने कहा लैला को खत लिख रहा हूं। उसने कहा जमीन पर रेत पर तुम लैला को खत लिख रहा है, जमीन पर तो लिखा हुआ कायम ही नहीं रह सकता, ये तो मिट जाएगा, हवा तेज आएगी ये मिट जाएगा, क्या जमीन का टुकड़ा उठाकर उसके पास भेजेगा? उसने बड़े मजे की बात कही। उसने कहा कि उस तक पहुंचे या ना पहुंचे, जब मैं लैला का नाम लेता हूं तो मुझको सुकून मिलता है। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, जब हम अल्लाह का नाम लें तो हमें सुकून मिले। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, अल्लाह के बंदे वो हैं जो चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह का जिक्र करते हैं। और दूसरी आयत में अल्लाह फरमाता है फذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون, अगर तुम कामयाबी चाहते हो तो कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करो, मजनू बन जाओ, दीवाने बन जाओ, हर वक्त अल्लाह अल्लाह करो। तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, याद रखो, एक बुजुर्ग थे, वो हज पर गए, एहराम बांधा हुआ उन्होंने, और वहां जाकर वो कहते हैं लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, वो लब्बैक कहते हैं, वापस जवाब आता है ला लब्बैक वला सअलैक, तेरी कोई लब्बैक नहीं, तेरी कोई हाजिरी नहीं। वो फिर भी कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। एक शख्स करीब था, उसने सुना, उसने कहा हजरत जी आप लब्बैक कहते हैं, वापस जवाब आता है कि तेरी कोई लब्बैक नहीं, फिर भी आप लब्बैक कहते हैं। उसने रोते हुए कहा तूने तो आज ये जवाब सुनाया, मुझे 40 साल हो गए हैं,
40 साल हो गए हर साल एहराम बांध के आता हूँ, फिर भी यही जवाब मिलता है। मुझे खुशी है, चलो कबूल नहीं करता, सुनता तो है। इस दर को छोड़कर और कहाँ जाऊँ, किस बारगाह में जाकर सजदा रेजी करूँ। मुझे खुशी है, जब रोते हुए रोते हुए कहा तो आवाज आई, तेरी लबैक की कबूल है और तेरी हाजिरी भी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और दोस्तों, ये उस बेनियाज की बारगाह है, ये उसने अदल की अदाएं हैं। हम लोग जो है दिन तंग हो जाते हैं, कई बंदे कहते हैं कितना अर्सा हो गया मौलवी साहब दुआएं करते हैं, हमारी दुआएं कबूल नहीं। तो दुआएं कैसे कबूल हों? याद रखो कि दुआ कबूल बाद के दिन नमाज के अंदर हमारी तासीर नहीं है, लज्जत नहीं आती। कैसे लज्जत आए? कि हम अपनी रोजी का ध्यान करें कि हम कमा किस तरह रहे हैं। अगर हलाल रोजी कमाओगे तो आपको लज्जत भी आएगी, सुरूर भी आएगा, और अगर हराम कमाओगे, चाहे एक रुपये ही हराम का कमाओगे, तो फिर लज्जत और सुरूर नहीं मिलता इंसान को इबादत के अंदर। तो याद रखो, और फिर याद रखो कि हम चाहे कितने ही निकम्मे क्यों ना हों, हम मार्टर बन जाएं, हैप्पी बन जाएं, लेकिन खुदा की कसम अल्लाह ताला को अपने हबीब की उम्मत बड़ी प्यारी है। देखो, एक मरतबा इब्राहिम अमीन ने दो रकाब नफल पढ़े, हर रुकन के अंदर 70,000 साल लगाए, 70,000 बरस कियाम, 70,000 बरस रुकू, 70,000 बरस सज्दे के अंदर, हर रुकन के अंदर 70,000 साल सलाम फेंककर अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, बोला तेरी मखलूक में से किसी ने ऐसी नमाज पढ़ी है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अमीन, किसी ने नहीं पढ़ी, तूने पढ़ी है। लेकिन याद रख ले कि मेरा हबीब नबी आखिर जमान अहमद मुंतबा मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरी बारगाह में इतना दर्जा और मर्तबा लगता है कि उसके उम्मती, उसके गुलाम दो रकात नमाज शायद दो मिनटों के अंदर पढ़े, जो उसका दर्जा बढ़ता है तेरी इस नमाज का दर्जा। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, ये सारा सत्ता है नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का। वो दुआएं कर गए हैं हमारी बख्शिश के लिए, वरना हम क्या है, हमारी नमाजें और इबादतें क्या है। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, कि कदर वाली रात के अंदर हमने इस कुरान को नाज़िल किया। कदर के माना क्या है? कदर के तीन माने हैं और तीनों कुरान से साबित हैं। कदर का माना है इज्जत, दर्जा, मर्तबा। कदर का माना है तंगी। कदर का माना है तकदीर। तीनों माना कुरान करीम में है। अल्लाह ताला फरमाता है, वमा कदरुल्लाह हक कदरिही, उन्होंने अल्लाह की कदर और मंजिलत को नहीं पहचाना जैसा कि हक का पहचानने का। अगर कदर का माना इज्जत, दर्जा, मर्तबा हो, तो फिर क्या इस आयत का मतलब होगा कि ये रात इतनी अजमत वाली, इतनी शान वाली है कि फकत एक रात की इबादत हजार महीनों की इबादत से भी अफजल है। और अगर कदर का माना तंगी हो, फिर क्या मुराद है? अल्लाह कुरान में फरमाता है, वल्लाहु यबसुतु रिज़्क़ा लिमन यशाउ व यक़दिर, अल्लाह जिसका चाहता है रिज़्क़ इशादा कर देता है, जिसका चाहता है तंग कर देता है। तो कदर के माने तंगी। तो अगर तंगी मुराद यहाँ ली जाए, तो फिर क्या मुराद होगी? तो फिर ये मुराद है कि इस रात में इतने फरिश्ते आसमान से नाज़िल होते हैं कि उनके वास्ते जमीन तंग हो जाती है, इतने फरिश्ते नाज़िल होते हैं। और अगर कदर का माना तकदीर किया जाए, तो आप इस आयत में सुन चुके हैं कि फी कुल अमर, के फरिश्ते हर अमर को लेकर हाजिर होते हैं। यानी साल भर जो अमूर होने वाले होते हैं, जिनकी ड्यूटियां अल्लाह ने लगाई हैं, उनके सुपुर्द किए जाते हैं, हर अमर को लेकर आते हैं। अब इसके बाद अल्लाह फरमाता है, वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, तुमने क्या जाना है कि लैलतुल क़द्र क्या है? यानी तुम अटल और क्यास से नहीं जानते, बल्कि हमारे जानने से, बताने से जानते हो कि लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फ शहर, कि लैलतुल क़द्र हजार महीनों की इबादत के बराबर नहीं, बल्कि उससे भी अफजल है और बेहतर है। तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु, इस रात में फरिश्ते उतरते हैं। ये नहीं कि एक का उतर जाते हैं, बल्कि एक काफिला आता है, दूसरी बात दूसरा आता है, सारी रात सूरज ग़ुरूब होने के बाद ये सिलसिला शुरू होता है। एक काफिला आ रहा है, दूसरा आता है, तीसरा आता है, फजर के तुलू होने तक ये सिलसिला जारी रहता है। इतने फरिश्ते आते हैं कि उनके वास्ते जमीन तंग हो जाती है।
फरिश्ते मुसलमानों के घरों में भी जाते हैं। जो लोग मसरूफ इबादत होते हैं, अल्लाह की याद कर रहे तो हैं, उनके पास बैठकर उन्स हासिल करते हैं और उनको देखकर खुश होते हैं और उनके लिए बख्शिश की दुआएं करते हैं। मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, फरिश्ते उस घर में नहीं जाते जिस घर में किसी जानदार की तस्वीर आवेदा लटकाई गई हो, या जिस घर के अंदर कुत्ता बांधा हुआ हो, उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं जाते। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुत्ते को घर की खेती बाड़ी की हिफाजत के लिए रख सकते हो, लेकिन जिन कमरों के अंदर आप इबादत करते हो उन कमरों से दूर रखो। मकानात के अंदर किसी जानदार की तस्वीर ना लटकाएं, आवेदा ना करें, आप गुम्बद खजरा की, सब्ज गुम्बद की, या ऐसी सीढ़ियां जिनमें किसी जानदार की तस्वीर ना हो कमरों के अंदर लटकाएं। अगर आप किसी जानदार की तस्वीर लाएंगे तो फिर रहमत के फरिश्ते नहीं आते। आप कहेंगे मौली साहब, आप कहते हैं कि जानदार की तस्वीर हो जिस घर में, वहाँ रहमत के फरिश्ते नहीं आते। तो आज तो कोई घर भी खाली नहीं, अखबार आते हैं उन पर तस्वीरें होती हैं, नोट हैं उन पर तस्वीरें हैं, पाकिस्तानी नोट, कायदे आलम की तस्वीर, किसी और मुल्क का हो तो उसकी तस्वीर, तो कोई घर भी तस्वीरों से पाक नहीं है, तो रहमत के फरिश्ते कहाँ आते होंगे। तो बात यह है मेरे बुजुर्ग और दोस्तों कि एक होता है आवेदा करना लटकाना, इसके अंदर कसरत और इरादा पाया गया। अगर आप अखबार आते हैं पढ़कर भर करके रख देते हैं, नोट हैं आपकी जेबों के अंदर या बक्स के अंदर बंद है, तो फिर कोई बात नहीं है। आपने नोटों को जिस्मा करके आवेदा करके तो नहीं लटकाया हुआ। हाँ, किसी उन कमरों के अंदर जहाँ इबादत करते हैं वहाँ जो है आप कोई ऐसी तस्वीर ना आवेदा करें, लटकाएं, जिस पर किसी जानदार की तस्वीर हो, रहमत के फरिश्ते नहीं आते। और इसके बाद फरमाया तनज़्ज़ुल मलाइकतु वर्रूह। रूह से क्या मुराद है? बाद मुफस्सिरीन ने कहा है कि रूह से मुराद जिब्राईल अमीन है, यानी सारे फरिश्तों का सरदार जिब्राईल अमीन भी आता है। और मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि नबियों और वलियों की, नेक बुजुर्गों की रूहें भी आती हैं, और वो आकर क्या करती हैं? हम तो ये समझते हैं ये लोग मर गए, इतना अरसा हो गया, मनो मृत्यु के अंदर इनकी हड्डियां भी गल सड़ गई होंगी, माजल्ला सुमा माजल्ला। लेकिन याद रखो कि नबी और वली मरते नहीं है, वो मरने से पहले ही मर जाते हैं, उस पानी की लात में फना होकर फिर बाकी हो जाते हैं, ला की मंजिल से गुजर जाते हैं, वो इल्ला की मंजिल पर जो है फायद हो जाते हैं। एक बात मैं करता हूँ आपके सामने, सूफियाना बात और कुरान करीम से करता हूँ कि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कुल मन अलैहा फान, ये हर शे फना हो जाएगी, वयबका, बाकी क्या रहेगा, वजह रब्बिका, रब का वजह बाकी रहेगा। इस एक वजह को याद रखना, कुल मन अलैहा फान वयबका वजह रब्बिका, हर शे फना हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, अल्लाह का वजह बाकी रहेगा। दूसरी आयत अल्लाह ताला फरमाता है कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा, हर शे हलाक हो जाएगी, अल्लाह का वजह बाकी रहेगा। आशिक और अहलुल्लाह इसी वजह के कायम होते हैं। कुरान की सारी आयतें पढ़ते चले जाओ आपको पता चलेगा। दो तीन आयतें मैं आपके सामने पेश करता हूँ। वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन वयतीमन वअसीरा इन्नमा वो यतीमों मिस्कीनों असीरों को खाना खिलाते हैं, और इतना हसर का है कि सिवाय इसके और कुछ नहीं, ये जो खाना खिलाते हैं कि लिवज हिल्ला, हमें अल्लाह का वजह मिलता है। दूसरी आयत वसयुजन्नबु अल अतकल लजी युक्ती मालहु यतजक्का वमा लियहल इंदहु मिन निअमतिन तुजा करते हैं सिवाय इसके और कुछ नहीं, अल्लाह का वजह मिलता है। तीसरी आयत वजहा कि वो अल्लाह को बच जाते हैं। तीन आयतें कुरान करीम से मैंने आपके सामने पेश की,
कि ये अहले ताअत जो अल्लाह के एक बंदे हैं सारी इबादतें इसलिए करते हैं कि मौला हमें तेरा वजह मिल जाए। बाबा बुल्ले शाह कुसरी रहमतुल्लाह तआला अलैह पंजाबी के सूफी शायर गुजरे हैं, वो पंजाबी में एक शेर पढ़ते हैं, कहते हैं डर दो जन्नत की जाने जो कैदी होते हैं जुल्फों के वो दोदा को जन्नत के लिए इबादत नहीं करते। हजरत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं आशिकाना रोज महशर या कयामत का नीस्त कार आशिक जुस तमाशाए जमाल यार नीस्त। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, कोई इबादत इसलिए करता है कि मुझे जन्नत मिल जाए, कोई इबादत इसलिए करता है कि मैं दोज़ख से बच जाऊं, कोई इबादत इसलिए करता है कि मुझे दुनिया का माल और दौलत मिल जाए, कोई इसलिए इबादत करता है कि मुझे हुकूमत मिल जाए, विदारत मिल जाए, कुर्सी मिल जाए। और ये आशिक और अहले अल्लाह कहते हैं कि हमें या अल्लाह तेरा वजह मिल जाए। तो जो दोज़ख से बचने के लिए इबादत करता है अल्लाह उसको दोज़ख से बचाता है, जो जन्नत के लिए इबादत करता है अल्लाह ताला उसको जन्नत अता फरमाता है, जो दुनिया के माल और दौलत के लिए इबादत करता है अल्लाह ताला उसको दुनिया का माल और दौलत देता है, और जो अल्लाह के वजह के लिए करते हैं तो क्या अल्लाह उनको अपना वजह नहीं अता फरमाता है। तो जब अल्लाह उनको अपना वजह अता फरमाता है तो आपने दो आयतें शुरू में सुनी कुल्लु मन अलैहा फान अर्शे फना हो जाएगी, कुल्लु शैइन हालिकुन अर्शे हलाक हो जाएगी, इल्ला वजह अल्लाह का वजह बाकी रहेगा। तो ये साहिब वज होगा फिर उस बाकी की जात में फना होकर खुद भी बाकी हो जाते। एक मिसाल पेश करता हूँ, ये तो सूफियाना बात थी, आम आदमी को समझ नहीं आती, हालांकि कुरान से मैंने साबित किया है। एक मिसाल के साथ आपको पेश करता हूँ, समझाता हूँ कि देखिए एक लकड़ी है, लकड़ी उस लकड़ी को आप जमीन के अंदर दफन कर दें तो जमीन के अंदर दफन करेंगे तो मिट्टी उसको खा जाएगी, दीमक लग जाएगा, लेकिन उसी लकड़ी को